हमारे ग्रैंड फादर मदर कहा करते थे खाने के बाद टहलने से डाइजेशन अच्छी होती है, लेकिन किसी ने ये नहीं बताया खाने के पहले टहलने के बहुत सारे फायदे। देखो, स्टडी में ये पाया गया कि अगर तुम खाने के 2 या 3 घंटे पहले टहलते हो या एक्सरसाइज करते हो तो तुम्हारे फैट लॉस 70% अधिक होगी इन कम्पेयर टू अगर तुम खाने के बाद टहलते हो। देखो, जब भी तुम खाने के पहले टहलते हो तो तुम्हारी बॉडी के अंदर स्टोर फैट बर्न होते हैं और वेट लॉस होता है। देखो, मैं 3 बातें बताऊंगा। अगर तुम्हें फैट लॉस करना है तो तुम खाने के पहले वॉकिंग करो। अगर तुम्हें बीपी या डायबिटीज कंट्रोल करना है तो तुम खाने के बाद अब पहले टहल सकते हो। लेकिन अगर तुम्हें डाइजेशन अच्छे रखना है तो तुम खाने के बाद ही टहलो।